ऊपर में, और यहाँ जब ये मूवमेंट कर रहे हो तो यहाँ पीछे काफी दबाव महसूस कर रहे हो, प्रेशर आ दबाव है, कहाँ पे आ रहा है, और यहीं पे आ रहा है ना। पेट के बल तो कभी नहीं सो देते तो जिम 6 महीने के लिए छोड़ो। Relax. पीछे लेके आओ, ठीक है। मैक्सिमम रखो, ऐसे टाइट नहीं रखो, शरीर को ढीला रखो, ठीक है ना। हम तुमको जहाँ ले जाए ले जाओ, जाओ जाओ। चौकस महसूस होता है। ठीक है, कर क्लियर हो जाए। ठीक है, इस साइड आ जाओ और आगे छोड़ दे, रिलैक्स। हाँ ठीक है, छोड़ दो। पेट के बल गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, छोड़ दोगे पूरा, बहुत बढ़िया। फिर से ढीला छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़। रिलैक्स, रिलैक्स, ठीक। अगेन, हाँ, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, फिर से ढीला, फिर से रिलैक्स रखो। सीधे हो जाओ, बस नीचे जाओ, थोड़ा सा नीचे जाओ, ढीली छोड़नी पूरी। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है साइड में? ये बेड से कितने ऊपर उठे हुए हैं, ये जो मांसपेशियां है तुम्हारी, ठीक है ना, ये टाइट है, समझ रहे बात को? स्टेशन बताना बेटा।
धीरा छोड़ दो। ठीक है, ओके बैठो। कोई दिक्कत हो रही है? यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर फील हो रहा है। ओके ओके, धीरा छोड़ दो, रिलैक्स। इस लेवल पे अब घुमाओ जरा। अभी कहाँ पे हो गए?